अनबॉक्सिंग है जी आज टीपी लिंक की 450 मेगाबिट्स पर सेकंड है, वायरलेस एन राउटर है, WR940N है और IPTV को सपोर्ट है, इजी सेटअप है, 3 एंटीना के साथ है। इसके अंदर 3 फंक्शन है, एक्सेस पॉइंट, राउटर एक्सटेंडर और एज अ राउटर 3 in 1 इसके अंदर फीचर्स हैं। हर लैंग्वेज के अंदर ये अवेलेबल है और इसके अंदर जो है वो एज आ 3 मोड के अंदर ये काम करता है। और पहला मोड राउटर मोड है, आप इसे एज आ राउटर के तौर पे इस्तेमाल कर लें, इंटरनेट के तौर पे आप इसे एक्सेस पॉइंट के तौर के ऊपर इस्तेमाल कर लें, आप इसे एक्सटेंडर मोड के ऊपर आपका वाईफाई है उसे एक्सटेंड कर लें। इसके अंदर आपको मिलती हैं तकरीबन बेटर सिग्नल 3 एंटीना के साथ, इसको पावर केबल मिलती है, इसके साथ आपको अंदर 4 पोर्ट्स मिलती हैं, एक वैन की पोर्ट मिलती है, रीसेट का बटन है, पावर बटन इसके साथ आपको मिलता है, ऑन ऑफ का रीसेट कर सकते हैं, वैन की पोर्ट है और 4 लैन की पोर्ट के साथ आपको ये राउटर मिलता है। इसके अंदर पर्सनलाइज एडवांस फायरवॉल्स है का फीचर्स है जिसके अंदर आप अपनी सिक्योरिटी को बेहतर कर सकते हैं। WPS के फीचर्स हैं इसके अंदर और इसके अंदर आपको नेटवर्क की कनेक्टिविटी मिलती है। इसके अलावा इसको अब हम ओपन करते हैं और इसको ओपन करके हम इसको निकालते हैं कि देखते हैं इसके बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं। इसके अंदर हमें मिलता है सबसे पहले इसकी एक गाइड है जिसमें पूरी तफसील है कि इस राउटर को कैसे आपने कॉन्फ़िगर करना है और किस तरीके से एक्सेस करना है और इसका यूज़र नेम और पासवर्ड राउटर के पीछे जो है वो लिखा हुआ होता है। ये राउटर है टीपी लिंक का और इसके साथ तकरीबन 3 एंटीनाज हैं जिससे इसकी बेटर कवरेज होती है, मल्टीपल इनपुट मल्टीपल आउटपुट्स होती हैं और हाई स्पीड बैंडविड्थ ये राउटर अवेलेबल है और 450 मेगाबिट्स पर सेकंड के साथ आप उसको स्पीड को यूज़ कर सकते हैं। मल्टीपल इनपुट मल्टीपल आउटपुट इसके एंटीनाज हैं और ये इसकी बैक साइड है पोर्ट्स की और पावर केबल जहाँ अडाप्टर आप लगाएंगे इसके साथ और इस एंटीना को आप इस तरीके से प्रॉपर तरीके से सेट कर सकते हैं। और ये इसके बैक साइड पे 4 पोर्ट्स, वैन की पोर्ट्स, पावर केबल और साथ रीसेट का बटन अवेलेबल है। ये इसके साथ एक अडाप्टर आपको मिलता है और जो इसके साथ चार्जर के तौर के ऊपर इस्तेमाल होता है और आप इसको इसके साथ अपने पावर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और अपने घर में एज आ एक्सटेंडर, वायरलेस एक्सटेंडर और एज आ राउटर के तौर पे इसको यूज़ कर सकते हैं।